हेलो फ्रेंड्स, किचन सीक्रेट्स विद राखी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं काढ़ा बनाने की रेसिपी लेके आई हूँ। काढ़ा जो कि हम अपने घर में रखे हुए अपने किचन में कुछ सामान से बना सकते हैं और जो बहुत ही हेल्दी होता है। उसको इम्यूनिटी बूस्टर भी कहा जाता है, एनर्जी ड्रिंक भी कहा जाता है और हम उसको आसानी से घर में बनाकर अपने बच्चों को, बुजुर्गों को, सबको दे सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। कोल्ड एंड कफ होने पर भी आप इस काढ़े का यूज कर सकते हैं। एक फ्राई पैन में हमको 1.5 कप पानी लेना है और उसमें फिर एक बड़ी इलायची डालना है, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 छोटी इलायची, 5-6 तुलसी के पत्ते, और 1 पिंच पिसी हुई ब्लैक पेपर। इसकी जगह अगर आपके पास पिसी हुई नहीं है तो पेपर कॉर्न्स भी डाल सकते हैं। 1 पिंच हमको जायफल डालना है जो कि हमको इसी में ग्रेट कर लेना है। 1 टेबल स्पून हमको जैगरी पाउडर डालना है और 2 से 3 मिनट तक बॉईल आने तक कुक करना है। 2 से 3 मिनट हो गए हैं, हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको एक कप में छान लेते हैं और इसको हम गर्म ही गर्म पिएंगे, इसको ठंडा करके नहीं पीना है। ये हमको गर्म पीने से ही हमको इसका बेनिफिट मिलता है। तो आप लोगों ने देखी फ्रेंड्स, कितनी आसान रेसिपी थी। तो इसको आप घर में आसानी से बना सकते हैं और वेदर चेंज हो, विंटर हो, किसी भी सीजन में इसको आप लेके पी सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए और मेरे चैनल को फॉलो भी ज़रूर करिए। जय श्री कृष्णा।